कार्यक्रम आयोजित करून ज्ञानेश्वर विद्यालयाने साजरा केला प्रजासत्ताक दिन चिखली प्रतिनिधी मेघा जाधव श्री ज्ञानेश्वर विद्यालय व कनिष्ठ महाविद्यालय पेठ येथे प्रजासत्ताक दिन साजरा श्री ज्ञानेश्वर विद्यालय व कनिष्ठ महाविद्यालयामध्ये पेठ येथे प्रजासत्ताक दिन मोठ्या उत्साहामध्ये साजरा करण्यात आला सर्वप्रथम ध्वजारोहण श्री ज्ञानेश्वर समाज प्रबोधन संस्थेचे सचिव मानि ज्ञानेश्वर भाऊ शळके यांच्या हस्ते करण्यात आले त्यानंतर गावामध्ये प्रभात फेरी काढण्यात आली प्रभात फेरीमध्ये ढोल पथक व लेझिंग पथक यांनी प्रत्येक सादर केली त्यानंतर काही मुलांनी लाटीकाठीची प्रत्यक्षिके सादर केली त्यानंतर शाळेवर मान्य गायकवाड सर यांच्या अध्यक्षतेखाली कार्यक्रमाचं आयोजन करण्यात आला सर्वप्रथम भारतरत्न बाबासाहेब आंबेडकर यांच्या प्रतिमेचे पूजन करण्यात आले त्यानंतर कार्यक्रमाचे अध्यक्ष हरिनारायण गायकवाड यांनी सुद्धा प्रजासत्ताक दिनानिमित्त आपलं मत व्यक्त केलं व काही विद्यार्थ्यांनी प्रजासत्ताक दिनानिमित्त भाषणे दिली त्या भाषणाला प्रभावित होऊन गायकवाड सर यांनी विद्यार्थ्यांना प्रोत्साहनपर बक्षीस दिलं सदर कार्यक्रमात संस्थेचे संचालक सागर शिळके

की को छोड़ दिया हमने अब समंदर की जिम्मेदारी है अब हमारे ऊपर घर परिवार की की नहीं बल्कि पूरे भारत देश जिम्मेदारी है हमें पूरे भारत देश को सजाना है संवारना है और मैं कहना चाहूंगी मेरे देश की जिम्मेदारी नहीं है हमें आगे बढ़ाने की ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम देश को आगे बढ़ाए जब मैं आज महिलाओं की बात करूँ तो आज महिलाओं को सनक, आरक्षित होने की नहीं बल्कि संरक्षित होने की जरूरत है क्योंकि आज दह पीड़न यौन पीड़न कन्या बलात्कार जैसी बातें मुझे बढ़ती हुई बढ़ती बढ़ती हुई नजर आ रही है जब ये देश में से ये सभी बातें मिट जाएंगी हर नागरिक महिलाओं का सम्मान करना सीखेगा तब मैं समझती हूँ कि राष्ट्र निर्माण की ओर बढ़ाया कदम होगा जब जब मैं मैं आज महिलाओं के राजनीति की बात करूँ तो आ, आ, मुझे राजनीति से परहेज नहीं मुझे राजनीति से परहेज नहीं मुझे राज की राजि से क्योंकि चुनाव हुआ उम्मीदवार जनता के लिए राजा नहीं बल्कि उनका सेवक होना चाहिए और संसद में फैसले न झगड़ के नहीं बल्कि नीतियों को समझ कर दिए जाएंगे अगर बेहतर राष्ट्र निर्माण चाहते हो तो भ्रष्टाचार को मिटाना होगा लहू बहाना क्योंकि लहू बहाना होगा व्यक्तिवाद को छोड़कर राष्ट्रवाद